आर्ट्स काउंसिल ऑफ पाकिस्तान कराची के ज़ेर एहतमाम 38 रोजा वर्ल्ड कल्चर फेस्टिवल कराची 2024 कामयाबी के साथ जारी और सारी है। फेस्टिवल के 16वें रोज द साउंड ऑफ टिंकलिंग बेल्स के उन्वान से एक शाम क्लासिकल डांस के नाम का इनेकाद ऑडिटोरियम 1 में किया गया, जिसमें रूस के कौंसिल जनरल एंड्रियो विक्टोरोविच फेडरो ने शिरकत की। मारूफ रकासा शीमा किरमानी ने परफॉर्मेंस का आगाज मारूफ शायरा फहमीदा रियाज की नज्म आओ हम वतनों रक्स करो से किया, जबकि ग्रुप के हमराह दीगर परफॉर्मेंसेस से शायकीन को महजूज होने पर मजबूर कर दिया। क्लासिकल रक्स के दिलदादा अफराद की बड़ी तादाद ने शिरकत की। वाज़ेह रहे कि वर्ल्ड कल्चर फेस्टिवल कराची 2 नवंबर तक आर्ट्स काउंसिल ऑफ पाकिस्तान कराची में जारी रहेगा, जिसमें रोजाना की बुनियाद पर मुख्तलिफ प्रोग्राम्स का इनेकाद किया जाता है।